ये आज हम आपके लिए लाए हैं पुरानी मशीन जो आप रख देते हो, पुरानी जाम हो जाती है, मशीन चलती नहीं है। उसके बारे में आपको आज हम पूरी जानकारी देंगे। जैसे आप देख रहे हो मशीन रखी हुई है, कितनी धूल मिट्टी जमी हुई है इसके ऊपर। तो ये मशीन हमारी क्या है कि ख़राब थोड़ी ना हो गई है। इसको हम सही करके आपको तेल ऐसी ऐसी जगह बताएंगे कैसे देना है, आपको पूरी सर्विस कर देंगे। तो आपकी मशीन एकदम टन चलेगी, एक नंबर की मशीन चलेगी और 10 साल 12 साल नहीं ख़राब होगी। जिस प्रकार मैं बताऊँगा आप हर हफ्ते उस प्रकार यूज करोगे तो इसको 12 साल 15 साल तक ख़राब होने का नाम नहीं लेगी। क्योंकि ये जैसे से हम बता रहे हैं इस वीडियो में देखोगे तो आपको पूरी जानकारी हो जाएगी। तो आप एक टैप में बताऊंगा तो आपको पूरा ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखना है। तो आप देखोगे तभी आपको पूरी जानकारी इसमें होगी। आपकी मशीन ख़राब नहीं होगी। आपकी मशीन अगर जाम भी है तब भी नहीं ख़राब होगी। पहले तो आप इस पर कपड़ा लगा मार लो, कपड़ा करके साफ़ कर लो। अगर आपकी मशीन रखे रखे जाम हो गई है या जो भी प्रॉब्लम मशीन में आपकी अगर चला भी रहे हो डेली तब भी आपकी मशीन में प्रॉब्लम बार बार आ रहा है तो इस वीडियो को देखोगे तो आपकी मशीन में कभी प्रॉब्लम आएगी ही नहीं। आप ये देख लेना, मशीन ये लोहे की कभी घिसती नहीं है। आप इस पर क्या नाम है ध्यान से देखना है, सिर्फ आपको कैसे से क्या करना है, इस मशीन में सर्विस कैसे से करना है। आप ऐसे हफ्ते में 1 या 2 बार कर दिया करो, आपकी मशीन ख़राब नहीं होगी कभी भी, इसकी तो गारंटी है। जैसे आप देख रहे हो इस मशीन में हम सफाई कपड़ा मारे कर दिए हैं। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आपके पास पेचकस होना चाहिए इतना सा। इस हम मत्थे को खोलेंगे, जैसे आप देख रहे हो इस मत्थे को हम खोल देंगे। इस मत्थे को खोलने के बाद हमारा काम यहीं सब शुरू होता है। हमें लेना है मशीनी का तेल जिसे बोलते हैं वाइटल। इसको हम वाइटल से थोड़ा थोड़ा इस पर गज पे दे देंगे हर जगह, मतलब थोड़ा थोड़ा तेल देने के बाद एक ब्रश लेके आपको करना क्या है, इससे साफ़ करना है। ये देखो जैसे आप देख रहे हो, आपको जहाँ जहाँ बताऊँगा मशीन में वैसे वैसे टैप पे साफ़ करोगे तो आपकी मशीन कभी ख़राब होगी नहीं, इस बात की गारंटी है। आप पूरा वीडियो देखोगे तो पूरी मशीन को हम सफाई करते हुए दिखाएंगे इसमें, तो आपको पूरी मशीन देखने को मिलेगा। ये वीडियो लंबी हो रही है इसलिए क्योंकि आपको समझ में बात अच्छी तरह से आ जाएगी। जैसे आप देख रहे हो इधर भी साफ़ करना होता है, कुंडी है जो हमारी जो लबलबी चलती है कुंडी, इसमें भी आप मशीनी का ऑयल देकर अच्छी तरह से इसमें जो कचरा जमा होता है ब्रश मार मार के अच्छी तरह से ऑयल दे देकर इसको अच्छी तरह से साफ़ कर देंगे, जैसे आप देख रहे हो। तो आपको भी ऐसे ऐसे करना जैसे मैं बताऊंगा इस वीडियो में, आप पूरा ध्यान से देखोगे तो आपको ज़रूर समझ में आएगा। और आपकी मशीन अगर जाम पड़ी है तो अगर ना चल पड़े तो फिर मुझे कहना। अगर आपकी मशीन काफ़ी आवाज़ कर रही है, इतना काम कर दोगे तो आपकी मशीन आवाज़ भी नहीं करेगी। जैसे देख रहे हो इसको मशीन 15-15 20-20 साल तक चलती हैं अगर आप जिस प्रकार सर्विस हर हफ्ते करते रहोगे। तो जिस प्रकार मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में, अगर आप ऐसे सर्विस करो तो आपकी मशीन कभी ख़राब नहीं होगी। जैसे आप देख रहे हो हमारा एक टेंशन है जो हमें मत्था जिसमें धागा हम लगाते हैं, इसको ऐसे चेक करना है आपको कि हमारा तड़ सही है कि नहीं। ये देखो हमारा तड़ सही है, हमारा पकड़ बढ़िया बना रहा है। तो आपको करना क्या है, इसमें भी ऑयल देना है। यहाँ देख लेना है धागा नहीं फंसा है, देख लो धागा इधर देख लिए हम, धागा नहीं फंसा है। तो हमें ऐसे इसके तड़ देख लिए, इसमें भी हमें 1 बूंद ऑयल देना होता है जो कि हम देंगे इसमें। ये देखो हमारा सब कुछ चेक कर लिए, अब इसको हम कस देते हैं। तो आप इसको फिर जब इधर की सफाई हो जाएगी, ऊपर की सफाई जब कर लिए आप, तो इसे आप क्या क्या करना, जैसे खोले थे वैसे ही आप इसको टाइट कर देना। जैसे हम टाइट कर दिए, हमारा मत्था इधर का ऊपर का हमारा साफ़ सफाई हो गया है। और आगे हम आपको बता रहे हैं तो आप ध्यान से देखो, इसको हम अच्छी तरह से कस देंगे। अब उसके बाद हमारा एक काम तो फिनिश हुआ। अब हम फिर क्या नाम इसको देखेंगे। अब दूसरा काम हमारा ये है, हमें करना क्या है, स्पैर को खोल लेंगे। जो देख रहे हो जो इसे हमारा कपड़ा खींचता है, जो हमारी मशीन कपड़ा खींचती है जिसे आगे की तरफ बढ़ाती है, तो हमें इसको भी करना क्या है, खोल लेना है। जैसे आप देख पा रहे हो इस वीडियो में, इसमें से आपको करना क्या है, आप इसको पैर को खोल लेंगे। उसके बाद हम आपको बताते हैं आगे आपको कैसे कैसे इसमें सही करना है। सही क्या करना है, आपको सर्विस करना है। तो आपको देखो जैसे आप देख लिए हमारी जो दांती होती है, दांती में हमारा कचरा काफ़ी आ जाता है, चलते चलते कपड़ा खींचते खींचते भर जाता है दांती। तो आपको ब्रश लेना है, इस पर भी ऑयल देना है और सुई भी खोल लेना है। सुई मुझे लग रहा है दिक्कत कर रही है, तो हाँ सुई को खोल लेते हैं। सुई को खोलने के बाद तो आपका ब्रश जो है ना दांती पे अच्छी तरह से लग पाएगा। जैसे आप देख रहे हो उसको खोल लिए, सुई खोल लिए। तो हम इसे क्या नाम ब्रश से अच्छी तरह से इसको बढ़िया से धोएंगे, जो कि इसमें जो कचरा है वो कचरा निकल जाए अच्छी तरह से, एकदम साफ दांत एकदम क्लियर पता लगने लगे। तो आपको क्या नाम है ऐसे इसको साफ़ कर लेना है। अगर आप चाहो तो पटरी भी खोल के साफ़ कर सकते हो। ब्रश से पर ऐसे ब्रश से आपको ले आना होगा जो कि 10 या 5 रुपये का मिलता है, 10 रुपये के 15 रुपये का मिलता होगा, जो भी मिलता होगा। आप इसको ब्रश ले आना, आप अपना
इसको से साफ़ कर लिए। उसके बाद अब फिर क्या करना है, सुई कस में लगा देना है। जिस प्रकार आप जो पुर्जा खोलोगे उसी प्रकार अपना पुर्जा उसमें लगाते जाओ। और उसको क्या नाम है, अब इसको हम टाइट कर देंगे सुई, जो कि आप देख रहे हो हमारी सुई टाइट हो गई है। और आगे आपको क्या करना है, अब इसमें पैर भी हम लगा देंगे, क्योंकि हमारा दांती जो था वो सफ़ा हो गया है। तो हमें करना क्या, अब इसको पैर को भी हम लगाएंगे। आपको अच्छी तरह से फुल सर्विस बताएंगे इस मशीन में, कि आपको पूरी सर्विस, हर एक मशीन की हर एक पार्ट की सर्विस बताएंगे। तो इस करके आपकी मशीन कभी ख़राब होगी ही नहीं। आप मशीन को सिर्फ पूरी ध्यान से देखो, बस एक एक टैप से बताएंगे, क्योंकि भाई वीडियो लंबी हो रही है। तो वीडियो लंबी इसलिए नहीं है कि इसमें आपका टाइम बर्बाद करेंगे, हम इसमें आपको कुछ सिखा देंगे, कुछ जानकारी आपको दे देंगे। इसके बाद हम आप देख लेंगे हमारा पैर नीचे सही बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा था हमारा पैर। तो हम आगे अब काम क्या, आगे हम बताएंगे आपको आगे क्या करना है। तो आप ऐसा एक गुटका सा ले लोगे, कोई भी, देखो जैसे हम कागज़ के बनाए हुए हैं, आप भी कुछ ही प्रकार बना लो। मशीन आपको लेटा लेना है। लेटाने के बाद आपको करना क्या है, इस डब्बी को निकाल लेंगे। अगर आपकी मशीन धागा तोड़ रही है और धागा कोई परेशानी है इस मशीन में, जैसे खटखट की आवाज़ आ रही है, तो आपको करना क्या है, ब्रश लेकर देखो, जैसे ये इसमें भी ऑयल देकर हम इसके अंदर भी ऐसे काफ़ी मार देंगे। देखो जैसे आप इस ब्रश मार रहे हैं सेटल में भी मार देंगे, नाल में भी मार देंगे। तो हमारा क्या होगा, सफ़ा हो जाएगा। जो इसमें कचरा होगा, कचरा बाहर आ जाएगा। अगर धागा फंसा होगा, धागा भी ब्रश साथ लिपट के बाहर आ जाएगा। तो आपको करना कुछ भी नहीं है, बस खाली ब्रश लेके ऐसे इसको रगड़ना है। जैसे जैसे हम बताएंगे आप वैसे से कर देना पूरी मशीन में। अगर मशीन जाम है या तो आपकी मशीन ख़राब पड़ी है, सिलाई नहीं कर रही है, आपको कुछ नहीं ज़्यादा 10-5 रुपये खर्चा करके आप तेल ले आओ और क्या नाम है ब्रश ले आओ, आप करके देखो। अगर आपकी मशीन सही नहीं हो रही है तो हमें कमेंट करके बताना, हम ये किए मशीन हमारी सही नहीं हुई। तो आप ये दूसरा आप इधर देख लो, इधर भी, इधर की नीचे की साइड पे हम तेल देंगे, इधर साइड पे हम सफाई करेंगे अच्छी तरह से। आपकी इधर भी देख लो, चिमटी में भी कर देंगे। चिमटी हमारी ये जो चिमटी लगी हुई है, चिमटी है, गोल मनका लगा हुआ है, उधर भी कर देंगे। इसको बेहतरीन से बेहतरीन सफाई करने की कोशिश करेंगे कि हमारा ज़रा सा भी कचरा किसी पास से ना हो। अब इधर भी देखो जी पुर्जा लगा हुआ है, 20-57 का पुर्जा है, नमदा है और इस सलामी पेच लगा हुआ है। अगर आप कहीं भी प्रॉब्लम हो रही मशीन में, कुछ भी दिक्कत हो रही है, तो हमें आप ज़रूर कमेंट करके बताएं, हम आपको इस प्रकार वीडियो बना के ज़रूर देंगे। और आप अगर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अब इसको हम देखो अच्छी तरह सफाई करेंगे। हमारी मशीन में क्या होगा ना, आवाज़ अगर करती रहेगी मशीन, आवाज़ भी एकदम सही हो जाएगी, आवाज़ भी सेट हो जाएगी, आवाज़ ज़रा सा भी नहीं करेगी। इतना काम आप करोगे तो, क्योंकि हर पुर्जे में ब्रश से करने से ना सफ़ा भी हो जा रहा है, तेल भी अच्छी तरह से हर मशीन के पार्ट्स में पहुँच जाए। जो कचरा है, जो कचरा हमारा देख रहे हो, जो कचरा निकल जा रहा है, तो हमें करना क्या है, अच्छी तरह से साफ़ करना है। जैसे हमारा देख रहे हो इधर भी चौरसमन के भी अच्छी तरह इसको लगा के जिस प्रकार हम बता रहे खूब रगड़ रगड़ के आप अच्छी तरह से इसको साफ़ करोगे, ज़रा सा भी कचरा नहीं रहने देना है। तुम्हारी सफाई देख लो काफ़ी अच्छी तरह चल रही है इस मशीन में। अभी आपको मशीन हम दिखाएंगे कितनी अच्छी, एकदम हल्की मशीन चलेगी, क्योंकि मशीन काफ़ी दिन से रखी हुई थी तो लग रहा था मशीन काफ़ी जाम हो गया है। तो हम इसकी सर्विस कर दी। अभी हमारी देखो डब्बी का नंबर आ गया है। आपको करना क्या है, डब्बी में भी ऑयल देना है, मशीन का तेल लेकर गूँद देकर इसमें भी ब्रश मारना है। कहाँ पर मारना है, जैसे ये देख रहे हो आप, इस पर भी थोड़ा थोड़ा इसको ब्रश मारोगे तो हमारा ये सफ़ा हो जाएगा कचरा। जो हमारा ये अगर आपका फंसता भी होगा लॉक, तो अपना सही काम करने लग जाएगा। ये देखो जहाँ इधर धागा क्रॉस होता है, अगर इधर धागा भी लगा होगा तो ब्रश के साथ धागा भी निकल जाएगा। इसको क्या नाम, उससे भी साफ़ कर लेंगे। देखो हमारा ये भी हो गया। अब इसको भी डब्बी लगा देंगे और आगे की वीडियो हम और भी बताते रहेंगे आपको कैसे क्या करना है। आप वीडियो छोड़ के ना जाएँ। अब यहाँ पर देखो ऊपर भी ऑयल दे देंगे, जैसे आप यहाँ पर अक्सर देते ही हो। यहाँ पर तो हर एक आदमी देता ही है, पर सही जगह तेल नहीं दे पाता, इस करके आपकी मशीन सही सर्विस नहीं हो पाती है। तो हमें करना क्या, हम यहाँ पर दे लिए तेल, जितना है इधर दे लिए। अब इसे ब्रश से भी क्या थोड़ा थोड़ा मार के साफ़ करेंगे, तभी आप जाके अच्छी तरह से मशीन आपकी सर्विस होगी। आप ब्रश मारना, देखना कितना कचरा निकलेगा। आप एक कपड़ा ले लेना, जब आप ज़्यादा कचरा निकले तो आप कपड़े से साफ़ भी करते रहना है। अब यहाँ देखो जैसे हत्थी हमारी है, हत्थी की भी काफ़ी आवाज़ हो जाती है। हत्थी में भी ऐसे हम देखे, हथेली में भी ऐसे क्या नाम है इसको साफ़ करेंगे। ये देखो जैसे आप देख पा रहे हो, हत्थी में भी क्लियर करेंगे तो हत्थी भी हमारी आवाज़ जो होगी गुम हो जाएगी, आवाज़ भी सही हो जाएगा इसका, जैसे आप देख पा रहे हो इस वीडियो में। इसको आप अच्छी तरह साफ़ करो। जैसे हमारा इधर सफाई देख लो, काफ़ी
काफ़ी गंदा था, इस करके थोड़ा सा टाइम लग रहा है इसमें। तो आपको कोई बात नहीं, आपको आगे भी हम बता रहे हैं आगे कहाँ कहाँ कैसे ऑयल देना है। अभी भी मशीन बाकी हमारी पूरी कंप्लीट नहीं हुई है, तो आप वीडियो छोड़ के ना जाएं, पूरी वीडियो देखें। अब इधर देखो, हम इस पास से रखेंगे, इस पास से इसको लिटा लेंगे। ये देखो, जैसे ये देख रहे हो, हमें लिटाने से, गुटका लगाने से ये फ़ायदा होता है कि हमारा चक्का जो है फ्री रहेगा, घूमेगा। अगर हम उसे लिटाएंगे तो हमारा चक्का क्या नाम है, ज़मीन में या किसी चीज़ पर रखेंगे तो लड़ेगा। इस करके क्या नाम, उसको व्हील को हमें घुमाना भी होता है। जब चक्का हमारा घूमता रहेगा तभी क्या नाम हम अच्छी सर्विस कर पाएंगे। जिस पास से हम लिटाएंगे उस पास से हमें देना होगा, लगाना ही होगा, क्योंकि हमारी सर्विस करनी है अच्छी तरह से। जैसे आप देख रहे हो तो ऑयल कहाँ कहाँ दिया जा रहा है, ये देखो। पहले ऑयल देंगे, उसके बाद ब्रश लेके उसको रगड़ेंगे। जैसे आप इसमें देख रहे हो, ये देखो, इधर दे दिए, इधर भी दे दिए, संतरी में भी गया हमारा, और चिमटे में भी गया, चिमटे के चाल में भी गया, और इधर लठ में भी गया। सारे पास से हम तेल इसमें ऑयल मशीनी का देंगे, उसके बाद ब्रश से इसको सफाई करेंगे। अब देखो, पहले ऑयल दे देंगे। मशीन हमारी सूखी पड़ी हुई है, काफ़ी दिन की मशीन जाम पड़ी हुई है, इस करके ये इसको इससे करना पड़ेगा। देखो, ब्रश से इसको भी साफ़ करेंगे, इधर भी साफ़ करेंगे। तो इससे हमारी मशीन क्या है, एकदम आवाज़ भी सही होगा और हल्की चलेगी, पूरी तरह से कचरा निकल जाएगा। और मशीन जो धागा दुगा तोड़ती है वो भी नहीं तोड़ेगी, एकदम भी सेट रहेगा, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं आने वाला है। जैसे आप इसमें देख रहे हो इस वीडियो में, तो आपकी मशीन ऐसे सब कुछ सफाई करने के बाद हमें बताना अगर आपकी मशीन में कोई प्रॉब्लम होगी। अब देखो, हमारी से सफाई हो गई। अब इधर ऑयल दे देंगे। अब इस ढक्कन को आसानी से हम बंद कर देंगे। जैसे आप देख रहे हो, इसे हमारा ऑयलिंग पूरा इसमें कंप्लीट हो गया है। इधर कुंडी भी दे देंगे। जैसे आप देख रहे हो, ये हमारी कुंडी यहाँ चलती है, यहाँ भी ढकनी लगी होगी तो आप ढक्कन हटा देना। हम हटा दिए हैं पहले से, तो आप इसको हटा देना बाहर। फिर उसके बाद दाबोगे तो आप लग भी जाएगा वो, उसमें कोई दिक्कत नहीं होता है। कवर इसका होता है, वो कवर आप में लगी होगी तो इस कवर को निकाल देना। हम कवर को पहले निकाल दिए थे। तो अभी ये हमारा हो गया। अब इसको हम साफ़ सफाई कर देंगे। अब हमारी मशीन देखो कितनी अच्छी एकदम फ्री चल रही है, जैसे चलनी चाहिए मशीन तो हमारी फ्री मुलायम एकदम चल रही है। तो आप ऐसे करके रखोगे, एक या 2 बार हफ्ते में करोगे तो आपकी मशीन फ्री और सालों साल नहीं ख़राब होगी, इसकी तो गारंटी है। कई साल नहीं ख़राब होगी, इतना आप काम करोगे तो मशीन में। हफ्ते में 1-2 बार ज़रूर करें ऑयलिंग, और 1-2 बार सर्विस मशीन की अपनी ज़रूर करें। आपको समझ में वीडियो आ गया होगा। अगली वीडियो का इंतज़ार करो। आप चैनल को सब्सक्राइब करो, अगली वीडियो आपको मिल जाएगी, जल्द मिलेगी और अच्छी वीडियो मिलेगी। हमें सपोर्ट कीजिए। धन्यवाद।